वेलकम माय यूट्यूब चैनल एसएस टेक्निकल में आपका स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे हो, आज हम आपको एल&टी का MNX 140 का कॉन्टेक्टर दिखाएंगे। इसके अंदर कैसे ओपन होता है, कैसे खुलता है, कैसे ये बफरिंग यूज करते हो, बफर की आवाज करता है, जो बफरिंग देता है, नॉइज क्रिएट करता है बहुत ज्यादा, तो उसको हम अब आपको क्लियर करके दिखाएंगे। तो कहाँ से वो आवाज आती है, कैसे आती है। देखिए, हमने ऑलरेडी खोल कर रख रखा था ताकि आपको टाइम वेस्ट ज्यादा ना लगे और आप प्रॉपर ढंग से देख सकें। जो इसके ये टर्मिनल होते हैं, जैसे और कंडक्टर होते हैं, ये देखो पॉइंट है, इसके टर्मिनल नहीं है, 6 टर्मिनल इधर है और 6 अंदर की तरफ है। तो इनपे क्या होता है कि कार्बन आ जाते हैं, ये वाले जो कार्बन आ जाते हैं, इनकी वजह से ढंग से फिक्स नहीं हो पाते हैं, जिस वजह से इनमें बफर की आवाज आती है, बफरिंग की आवाज आती है, इसे साथ में कनेक्ट नहीं हो पाते ढंग से, प्रॉपर ढंग से। तो इस कार्बन के लिए हम इसे पेपर यूज करेंगे, इन्हें क्लियरली अच्छी तरह से साफ करेंगे, बिल्कुल दोनों साइड से साफ करेंगे। सिंबल अंदर से लगे हुए, देखिए उनका कार्बन जमा हुआ है, जो हमने कुछ साफ कर रखे हैं, कुछ रह गए थे, तो इस वीडियो बनाने के पर्पज से हम कर रहे हैं। तो जैसे कि आप अच्छे से समझ सकते हो कैसे सफा करके हमें अच्छे से बिल्कुल टॉपिक को दोबारा से लगा के यूज कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल कार्बन बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ करके यहाँ पर जो कार्बन देखिए वो हम कर सकते हैं। ये देखिए अच्छे बिल्कुल अच्छे तरीके से। ये देखिए, हमारे चैनल को लाइक करें।